गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम यहाँ पढ़ेंगे जानवर को। यहाँ पर हमें तस्वीरें दिखाई दी हुई हैं एनिमल्स की, तो हम उनकी साउंड करेंगे। तो देखो क्या है, द डॉग डैश है, तो हम द डॉग बार्क। आगे है द कॉक क्राउड। फिर है नीचे कैट यानी द कैट मूव, द काउ मूव, the bee buzzes, the donkey brayed। तो ये है इस जानवरों की नाम। आगे है the peacock screams, the bird chirps, the monkey cackles, the lion roars, the snake hides, the deer grunts। हाँ तो बच्चों, आपने ये तो एनिमल्स की और बर्ड्स की जो साउंड थी वो आपने पढ़ लिया। अब आप अपनी कॉपी पर ये तस्वीरें बना सकते हो ना। मुझे पता है ड्राइंग आपको आती है, तो बनाइए और उनकी आवाज़ें निकालिए। जैसे लाइन की, टीवी पर भी आपने देखे हैं ये सब, जैसे पीकॉक है, मंकी है, स्नेक। तो ठीक है, और इसे अपनी कॉपी पर लिखो और अच्छी तरह से लर्न करो।